इन दिनों मीठे ताज़े गाजर आ रहे हैं तो इसका बनाते हैं टेस्टी हेल्थी हलवा। ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है, चाहे बड़े हों चाहे बच्चे हों, सबको बहुत पसंद आता है। सर्दियों में गाजर का हलवा ज़रूर बनाना चाहिए, ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत हेल्थी होता है। हेल्थी और टेस्टी गाजर का हलवा बनाने के लिए गाजर को पहले अच्छे से साफ़ कर लेना है। आप चाहे तो इससे बना के बच्चों को टिफिन भी दे सकते हो, वो भी बहुत मन से खाते हैं। इतना टेस्टी इसका हलवा बन के तैयार होता है। इसका छिलका हटा लेना अच्छे से। छिलका हटाने के बाद इसे अच्छे से साफ कर लेना है पानी से। इसके बाद इसे ग्रेट करना है। गाजर अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। चाहे तो मोटे वाले ग्रेट से इसे ग्रेट कर सकते हैं, चाहे तो बारीक वाले से भी इसे ग्रेट कर सकते हैं। गाजर का हलवा बनाने में थोड़ा समय लगता है, खाने में बहुत टेस्टी रहता है। ये मिनटों में नहीं बनता, ये घंटों में बन के तैयार होता है हलवा। ये सब हमारा गाजर ग्रेट करके हो गया है, ऐसा रहना चाहिए। आप चाहे तो चॉपर में डाल के भी चॉप कर सकते हैं, इसके बाद भी हलवा बना सकते हैं। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें डालना 1 चम्मच घी। मैं इसमें 2 चम्मच के हिसाब से घी डाली हूँ। इसे अच्छे से मेल्ट हो जाने देना है। मेरी रेसिपी आप लोग कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छे से मेल्ट हो जाए, इसके बाद इसमें डालते हैं गाजर। आप गाजर ग्रेट नहीं करना चाहते हैं तो कुकर में डाल के हलवा बना सकते हैं गाजर का। ये अच्छे से मेल्ट होने के बाद इसके बाद इसमें गाजर डालना है। गाजर पहले थोड़ा ही डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देना है कि घी में अच्छे से मिक्स हो जाए। ऐसे बनाएंगे तो ये अच्छे से पक जाएगा, नीचे जलेगा भी नहीं। इसके बाद अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद पूरा गाजर डाल देना है इसे आराम से। इसे लो फ्लेम पे थोड़ा टाइम पका लेना है। इसे ही डाल के गाजर पहले इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। सर्दियों में इसे ज़रूर बनाना चाहिए, ज़रूर खाना चाहिए, बहुत हेल्दी होता है ये। सर्दियाँ जाते जाते मैं इसे कितने बार बनाती हूँ, क्योंकि ये बहुत टेस्टी होता है। इसके बाद आप इसे अच्छे से मिक्स करके इसे ढक देना है। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इसके बाद अच्छे से इसे मिक्स करना है। गाजर पकाने के समय इसे हाई फ्लेम मीडियम फ्लेम नहीं करना है, इसे लो फ्लेम पे पकाना है। आप चाहे तो दूध में भी पका सकते हैं, चाहे तो खोआ भी डाल सकते हैं। पहले गाजर को अच्छे से पका लेना है, इसके बाद इसमें डालना चाहे तो खोआ डाल सकते हैं। इसे ढक के छोड़ देना है, थोड़ा थोड़ा टाइम में इसे चलाते रहना है। गाजर पकने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन ढक के पकाएंगे तो अच्छे से पक जाएगा। गाजर हमारा अच्छे से पक गया है। इसके बाद डालते हैं इसमें हरी इलायची पाउडर डाल देना है, ड्राई फ्रूट डाल देना है। ड्राई फ्रूट में मैं बादाम डाली हूँ, आप चाहे तो अपने पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें दूध डाल देना है। मैं इसे दूध गर्म करके इसके बाद इसमें डाली हूँ। इसके बाद हाई फ्लेम कर देना, हाई फ्लेम पे इसे पकाना है, क्योंकि गाजर अच्छे से पक गया है। इसके बाद दूध डाल के इसे अच्छे से पका लेना है। आप कैसे गाजर का हलवा बनाते हैं आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। दूध डालने के बाद 3 से 4 मिनट पका लेना है। इसके बाद इसमें शक्कर डालना है। शक्कर डालने के बाद भी 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे, तभी गाजर का हलवा अच्छे से तैयार होगा। इसे अलग अलग तरीके से बनाते हैं, एक बार इस तरीके से गाजर का हलवा ज़रूर ट्राई करना। बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। आप चाहे तो बना के इसे बच्चों को टिफिन भी दे सकते हैं, चाहे तो नाश्ते में भी बना सकते हैं। दूध डालने के बाद 3 से 4 मिनट तक और इसे पका लेना है, तभी गाजर का हलवा तैयार होगा। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी तैयार हुआ है। अब गैस बंद कर देना, इसे गर्मा गर्म सर्व करना। आप चाहे तो इसमें खोआ भी डाल सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं। ऐसे भी बनाएंगे तो गाजर का हलवा बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट में ज़रूर बताना।